Good morning, students. Welcome once again for term 2. Okay, today's topic is sound of E. आज हम क्या करने जा रहे हैं? Sound of E. Okay, tell me how many vowel sounds in our English language? Yes, tell me. Yes, 5 vowel sounds in our English language. Tell the name of them. A, E, I, O, U. A sound we have already done. I sound we have done. And O sound. Today we will start sound of E. Okay. जो साउंड ऑफ ई होती है ना, इसकी साउंड को हम बोलते हैं ए. क्या बोलते हैं? ए. ये क्या होता है? ए. इसकी साउंड आती है लॉन्ग ए. और जब हम ये लिखते हैं ना, तो ई लिखते हैं ना, हमने उसे क्या बोलना है? ए. ई को क्या बोलना है हमने? ए. When ma'am will speak ए, then what you will write? You will write ई. मैम ने बोला ए, तो आपको क्या लिखना है? ये ई लिखना है. ओके, आप इसको अपने माइंड में फिट कर लो कि मैम बोल रहे हैं ए, तो आपको क्या लिखना है? ए. ये आपको झट से ये बना देना है ए. मैम बोलते ए, तो आपको ये लिखना है. इन दोनों में डिफरेंस पता चला आपको? ओके. यस, जैसे ब बे, प ए, पे, ड ए, डे, ड ए, डे. ये ए क्या होता है? ये ए. और जो ये ए साउंड है ना, इन लेटर्स के साथ हमारी ए साउंड यूज होती है. जैसे ब ए, बे, ड ए, डे, ग ए, गे, ह ए, हे, ज ए, जे, ल ए, ले, म ए, मे, न ए, ने, प ए, पे, स ए, से, ट ए, टे, व ए, वे, य ए, ये, ज ए, जे. अब आपको क्या करना है? जल्दी से आप अपनी नोटबुक ओपन करो. ओके, और मैम के साथ आप डिक्टेशंस लिखोगे. जैसे जैसे मैम बोलते चले जाएंगे, आपको वैसे वैसे राइट करना है. और यहाँ पे आप मैच करोगे कि मैम ने जो बोला है हमने वो सही लिखा है. ओके, open your English notebook. Write the heading dictation of a sound. आज आपका होमवर्क है, आप ए साउंड की डिक्टेशन का. ओके, आपको ए साउंड के वर्ड्स लिखने हैं. 10 वर्ड्स लिखने हैं. जो आपकी इंग्लिश की बुक है उसका पेज नंबर 15 की मैम 2 लाइन्स आज आपको करवा रहे हैं. पेज नंबर 15. ओके, फर्स्ट 2 लाइन्स वी विल डू. यस, नंबर 1, ब ए, ड, बेड, ब ए, ड, बेड, फ ए, ड, फेड, ल ए, ड, लेड, र ए, ड, रेड, व ए, ड,
wed. Second, number 6, b e g beg. L e g leg. Number 8, ए. अब मैम ने पहले बोला ए, तो आप भी ए. ग ग एग. ए ग ग एग. नंबर 9, क ए ग केग. Number 10, p e g peg. Okay, now you will write 10 words of dictation of E sound. I hope you understood this video. Thank you. Bye bye.